डकार क्यों आती है? खाना खाते समय कई बार मुंह खोलने से हवा हमारे पेट के अंदर चली जाती है। इस क्रिया के बाद हमारे पेट में कुछ हवा एकत्रित हो जाती है। जब पेट में काफ़ी गैस और हवा एकत्रित हो जाती है तो हमारा ब्रेन इन गैसों को बाहर निकालने का मैसेज देता है। इस मैसेज के कारण हमारे पेट की मसल हार्ड हो जाती है और डकार के रूप में हवा गले और मुंह से होती हुई बाहर निकलती है। जब हवा पेट की नली से बाहर निकलती है तो वाइब्रेशन करने लगती है और इसी वाइब्रेशन के कारण हवा में डकार की आवाज़ पैदा हो जाती है।